हर घर में छोटे बच्चे होते हैं और छोटे बच्चे की सबसे बड़ी दिक्कतें क्या होती है कि सर्दी और खांसी ये लगातार उनको होते रहते हैं, जिससे उनके माता पिता भी बड़ा चिंतित में रहते हैं कि आखिर बार बार ये सर्दी खांसी बच्चों को क्यों हो जाता है। तो आज हमारे साथ इसी मुद्दे पर बात करेंगे मशहूर नवजात शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर श्रवण कुमार, जो बहुत ही अच्छे चिकित्सक हैं, नवजात शिशु विशेषज्ञ माने जाते हैं। उनसे हम जानना चाहेंगे कि सर क्या कारण है कि बच्चों में, नवजात बच्चों में या बच्चे जो 4-5 साल के हैं, उनको लगातार सर्दी खांसी होती रहती है। तो आइए हम इस पर सुनते हैं। सर बताया जाए इस पर कि क्या कारण है और क्या उसके उपाय हो सकते हैं और कैसे उसको माता पिता ट्रीट करें उस सिचुएशंस को। जी, सर्दी खांसी बच्चों में सर्दी खांसी बहुत ही कॉमन है। हम लोग जो बच्चों को देखते हैं उसमें 80% बच्चे सर्दी खांसी से ही ग्रसित रहते हैं, लेकिन यह सर्दी खांसी 90% नॉर्मल रहता है, यानी वायरल इन्फेक्शन। सर्दी खांसी हम लोग में भी सर्दी खांसी होता है, क्या हम लोग अपनी दवा खाते हैं? नहीं, अपने आप 2 दिन 3 दिन में ठीक हो जाता है। उसी तरह बच्चों के लिए घबराए नहीं, घबराना बहुत ज़रूरी है, नहीं है कभी नहीं घबराएं, उन्हें समय दें। उन्हें आप थोड़ा सा जो है भाप, अगर बच्चे के नाक में नाक बंद है तो नेज़ल ड्रॉप, और बच्चे को अगर बुखार है तो पैरासीटामोल ड्रॉप यह दे। यही सफिशिएंट सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट है और मोस्टली यह 3 से 4-5 दिन में अपने आप ठीक हो जाता है। लेकिन अगर 4-5 दिनों के बाद भी अगर बच्चे को सर्दी खांसी बुखार, चाहे सांस में दिक्कत अगर शुरू में भी हो, तो चिकित्सक से ज़रूर मिले और तब एंटीबायोटिक देने की ज़रूरत है। लेकिन क्या होता है, हम लोग अवेयरनेस की कमी से हर समय एंटीबायोटिक का हम लोग एक चाहते हैं, चिकित्सक से भी एंटीबायोटिक क्यों नहीं दे रहे हैं। लेकिन एंटीबायोटिक एक हार्मफुल इफेक्ट करेगा अगर बच्चे को वायरल इन्फेक्शन है। वायरस में एंटीबायोटिक कभी नहीं काम करता है। अगर बच्चे को होता है कि हम लोग कहते हैं सर्दी खांसी, अगर ट्रीटमेंट कीजिए तब भी 1 हफ्ता लगता है, नहीं ट्रीटमेंट कीजिए तब भी 1 हफ्ता लगता है। तो इसलिए अगर हम लोग ट्रीटमेंट करके हम लोग अगर बच्चे को अगर ठीक करते हैं तो यह बच्चा तो ठीक हो जाएगा, लेकिन वह एंटीबायोटिक का असर, वह एंटीबायोटिक अगर जिस समय बच्चे को एक्चुअल में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा तो वह एंटीबायोटिक काम नहीं करेगी और बच्चे को वह जो सर्दी खांसी जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन से होगा वह उसको निमोनिया कर सकता है। तब बच्चा गंभीर हो जाएगा और बच्चे के लिए हम लोगों को बच्चे को किसी हॉस्पिटल में भर्ती करना पड़ेगा, जहां बचना भी मुश्किल हो जाएगा। तो अतः मेरी राय यही है कि कभी भी जो बच्चा को सर्दी खांसी हो उसे सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट किया जाए, एंटीबायोटिक कतई नहीं दिया जाए। और एंटीबायोटिक का एक ऐसी बात है कि बच्चों में न सर्दी खांसी, डायरिया में भी एंटीबायोटिक एकदम निषेध है, कभी नहीं देना चाहिए। डायरिया भी एक ऐसा है कि वो भी एक इम्यूनिटी के कारण, जब भी आपको वायरल इन्फेक्शन हो चाहे हल्का फुल्का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो तो बॉडी अपने आप इम्यूनिटी से उसका डायरिया ठीक करता है। उस समय हम लोग जिंक का सिरप आता है जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी मिलता है और प्राइवेट में मिलता है, और एक ओरल डिहाइड्रेशन ज़रूरी है। और बहुत ज़्यादा हो तो हम लोग प्रोबायोटिक जो होता है वो भी दे सकते हैं। इसके अलावा एंटीबायोटिक कभी नहीं देना चाहिए। एंटीबायोटिक एक ऐसा बात है कि एंटीबायोटिक देना तभी ज़रूरी है जब हमारा
जो साधारण प्रक्रिया से 3 दिन 4 दिन तक अगर डायरिया चाहे सर्दी खांसी ठीक नहीं हो, उसके बाद चिकित्सक की राय से एंटीबायोटिक देना जरूरी होता है। सर, ये सर्दी खांसी अक्सर बच्चों को हो जाया करता है, इसका रीज़न क्या है सर? ये थोड़ा इस पर प्रकाश सर्दी खांसी अक्सर होता है क्योंकि बच्चों में इम्यूनिटी कम रहती है, और वायरस एक ऐसी बात है जो अभी कोरोना ने हम लोगों को पूरा सिखा दिया है कि किसी को भी वायरल इन्फेक्शन हो सकता है। जिसकी इम्यूनिटी ठीक रहेगी वो कोई उसको दिक्कत नहीं होगी। तो अभी बच्चों को इसलिए होता है कि हम लोग बहुत तरह के वायरस के संक्रमित होने से हम लोगों में इम्यूनिटी बढ़ी रहती है, तो हम लोगों को सर्दी खांसी कम होती है। छोटों बच्चों को, उन लोगों को वायरस जो इन्फेक्शन होता है उनके लिए वो वायरस नया होता है, इसलिए उन्हें हर समय सर्दी खांसी का प्रकोप रहेगा। बहुत अच्छी जानकारी सर आपके द्वारा दी गई है बच्चों को कि किस तरह से माता पिता बच्चों अगर सर्दी खांसी हो तो उनको टैकल करें, क्योंकि शुरू में जब सर्दी खांसी होता है तो बच्चे माता पिता परेशान होते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद।